हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो गाइस हम बात करेंगे दोनों के प्राइस की, क्वालिटी की एंड फीचर्स की, और हम टेस्टिंग करेंगे इन दोनों का। फायर बोल्ट निंजा वेव 3 और दूसरा है बोट वेव नियो। तो हम करने वाले हैं दोनों का कंपैरिजन और देखेंगे कौन सा स्मार्ट वॉच बेटर है। बात करते हैं सबसे पहले प्राइस की। तो यहाँ पे हमें दोनों का प्राइस सेम है, 179 है, जो कि 1800 के अंदर, बोले तो 2000 के अंदर ये। हमारे पास है दोनों स्मार्ट वॉच आपके सामने रखा हुआ है और हम करने वाले हैं दोनों का कंपैरिजन। और दोनों स्मार्ट वॉच फिलहाल है ऑन। इस बात करें कॉल नोटिफिकेशन की, तो आप जैसा कि यहाँ पे देख सकते हो दोनों ही स्मार्ट वॉच, जो हमारा राइट साइड में है फायर बोल्ट है और लेफ्ट साइड वाला बोट वेव नियो है। तो बोट वेव नियो के अंदर नोटिफिकेशन बस कुछ सेकंड के लिए आता है और वो गायब हो जाता है, और फिर यहाँ पे फायर बोल्ट जो है हमारे पास वो कंटिन्यू हमें वो नोटिफिकेशन अलर्ट दे रहा है इस बटन की। तो यहाँ पे सेम साइज़ दोनों बटन दिए जाते हैं, और इसमें जो बटन है वो नियो में वो थोड़ा सा बटन जो वो हार्ड है प्रेस करने में, और इसमें जो काफ़ी स्मूथ बटन दिया गया है और थोड़ा सा छोटा बटन भी दिया है। अगर यहाँ पे तो यहाँ पे हमें मिल जाते हैं फायर बोल्ट जो है निंजा 3, इसके अंदर हमें मिल जाते हैं 60 प्लस स्पोर्ट्स मोड, और यहाँ पे हमें मिलते हैं सिर्फ बोट वेव नियो के अंदर हमें मिलते हैं सिर्फ बोट वेव नियो के अंदर हमें मिलते हैं सिर्फ 10 स्पोर्ट्स मोड। तो यहाँ पे और बात करें स्ट्रैप की, तो ये जो स्ट्रैप फीलिंग है जो मैं आपको बता दूँ कि बोट वेव नियो में वो थोड़ा सा सिलिकन का है, लेकिन ये थोड़ा सा पतला है और ये थोड़ा सा हार्ड है। फीलिंग में हार्ड फील है। चार्जिंग भी दोनों सेम अप्रॉक्स दिया गया है और दोनों की ब्रांडिंग भी दी। इस बात करें दोनों के स्ट्रैप चेंजेबल की, तो दोनों का स्ट्रैप है जो है यहाँ पे वो चेंजेबल, आप दोनों के स्ट्रैप जो है वो चेंज कर सकते हो। ये दोनों ब्रांड चेंजिंग के लिए दे रहे हैं। गैस यहाँ पे बात करते हैं हम सेंसर की। दोनों ही वॉच के अंदर हमें 2000 के अंदर एक अच्छी क्वालिटी की सेंसर मिल जाता है, जो कि टेबल पे वर्क नहीं करता है और हवा में कोई भी सेंसिंग करके आपको रिजल्ट नहीं देता है। तो ये जब तक आपकी बॉडी पे हैंड पे नहीं होगा तब तक ये सेंसिंग नहीं करता। तो ये उसके अंदर ओरिजिनल सेंसर दिया गया है। तो दोनों ही स्मार्ट वॉच के अंदर इतने चीप प्राइस में आपको सेंसर मिल जाते हैं जो ओरिजिनल सेंसर होते हैं, जो कि आपकी हेल्थ का थोड़ा बहुत ख्याल रख सकते हैं गाइज़। डिफरेंस जो आपको देखने को मिल सकता है वो फायर बोल्ट के अंदर हमें जो है मैं आपको बता दूं, यहाँ पे गेम्स मिल जाते हैं आपको ऑप्शन। गेम्स कुछ 2-3 गेम्स ये दिए हैं, बट यहाँ पे बोट वेव नियो की बात करें तो यहाँ पे कोई भी गेम्स आपको नहीं दिया जाता है। यहाँ पे कोई भी गेम्स नहीं है। यहाँ पे आप मेनू चेक कर सकते हो और यहाँ पे आपको कोई भी गेम्स नहीं दिया जाएगा। अप्रॉक्स सारी चीज़ें लगभग सेम है गाइज़। और गाइज़ बात करें यूआई की, तो अब मैं आपको दिखा सकता हूँ यहाँ पे जो हमारे फीचर्स है जो यहाँ पे हमें लेफ़्ट साइड से मिल जाते हैं। और दोनों ही स्मार्ट वॉच के जो है हमारे अच्छे खासे जो मैं आपको बता दूँ टच डिस्प्ले काम वर्किंग है, अच्छे से वर्किंग कर रहा है गाइज़। तो गाइज़ आपको ये कंपैरिजन वाला वीडियो कैसा लगा मुझे बताना, और चैनल को सब्सक्राइब करना, और ऐसे ही वीडियो देखते रहने के लिए आपको चैनल को सब्सक्राइब करके नीचे कमेंट करना पड़ेगा। मेरा खुद का यूज़ किया हुआ एक्सपीरियंस है, मैंने बोट वेव नियो को यूज़ किया है। तो मैं आपको बता दूँ कि इसकी बैटरी, तो गाइज़ इसकी बैटरी लाइफ की बात करें तो ये 5 डेज़ अप्रोक्स आपको, अगर रेगुलर यूज़ करते हैं तो आपको 5 या 6 डेज़ की ये बैटरी लाइफ देने वाली है। और फायर बोल्ट भी अप्रोक्स सेम बैटरी लाइफ आपको देने वाली है। गाइज़ बात आती है कंक्लूजन पे कि फाइनली आप बता दो सर कि कौन सा वॉच अच्छा है, फायर बोल्ट निंजा 3 या फिर वो वेव नियो। तो मैं यहाँ पे आपको बता दूँ कि यहाँ पे बोट जो है, बोट की सेलिंग प्राइस ज़्यादा है। तो मैं यहाँ पे आपको गाइज़ बता दूँ, जो बोट ने काफ़ी ज़्यादा स्मार्ट वॉच सेल किया और आप चेक कर सकते हो सेलिंग में भी। तो आफ्टर सेल्स जो है हमारी बोट की ज़्यादा और फायर बोल्ट यहाँ पे थोड़ी सी कम है। तो गाइज़ इसका अकॉर्डिंग आप जानना चाहते हो तो यहाँ पे मैं बोट को सजेस्ट करूँगा, लेकिन फिर भी जो वहाँ पे लुक एंड फील की बात करूँ तो यहाँ पे फायर बोल्ट ज़्यादा अच्छा है। तो गाइज़ हमें दोनों ही स्मार्ट वॉच में 1 ईयर की वारंटी मिल जाती है गाइज़। दोनों ही स्मार्ट वॉच 1 ईयर की वारंटी के साथ आती है। तो आपका स्मार्ट वॉच कभी ख़राब होता है तो आपको सर्विस दी जाएगी गाइज़। आपको दोनों में से कोई भी सी स्मार्ट वॉच खरीदनी है, आप नीचे डिस्क्रिप्शन से जाके वॉच को ख़रीद सकते हो।